हेलो दोस्तों, वेलकम टू मोटो यार्ड। आज हमारे पास आई है ड्यूक 250 जिसका हमने करना है इंजन का काम। तो पहले गाइस चेक कराते हैं कि उसमें ना आवाज़ क्या है। तो चलिए के लिए पहले आवाज़ चेक करते हैं। तो इसमें आवाज़ चेक कर ली होगी आपने किस चीज़ की है। इसके अंदर क्या है कि शिमें जितनी हैं, जो टैपट की शिमें होती है वो आवाज़ कर रही है बहुत ज़्यादा। और ये गाड़ी मार रही है स्मोक। और इसके अंदर टाइम चेन वगैरह लूज है इसकी काफ़ी। और मेन है इसका वॉल का काम, वॉल, पिस्टन और टैपट। इसकी तीन चीज़ों की आवाज़ है। तो अभी खोलेंगे, दिखाएंगे किस चीज़ की आवाज़ है आपको। और वॉल वगैरह इसके अंदर नए ही डलने हैं। तो चलिए इसमें काम चालू करते हैं। पहले खोलना चालू करते हैं, फिर इसके बाद दिखाएंगे, बाकी बातें भी बताएंगे, शिमले केज भी दिखाएंगे कितनी कर रहे हैं हम। ओके। ट्यूब 390 की शेप अलग है और 250 की अलग है। देखिए इसमें अलग ही लगा हुआ सिस्टम। तो इसका इंजन उतार रहे हैं फाइनली। ठीक है। तो फाइनली हम गाड़ी का हेड करा के ले आए हैं, इसका बाइक का, ड्यूक का। तो ये देखिए हेड इसका। पर हम बता नहीं पाए, ये चारों वाल इसके नए डले, पुराने वाल ये रहे, क्योंकि इसकी डिग्री जो थी कट गई थी। तो आपने आवाज़ तो सुनी थी, कैसी कैसी आवाज़ें थी, सारी डिग्री इसकी कट चुकी थी। और इसको हमने पूरा तरीके से भी सेट करेंगे। फिलहाल तो हमने धो के रख दिया इसको। ये रहा हमारा इंजन जो पड़ा है इसके अंदर, और ये रहा बाकी सामान। ठीक है, जो हमने रखा हुआ है यहाँ पे, ये रहा इसका नया सामान। तो इसका ड्यूक 250 का क्या सिस्टम है, ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। इसका पिस्टन आता है अलग से। तो देखिए कितनी MRP है, आप देखते रहिए। 954 रुपये। ये है 2400 रुपये की खाली सिलेंडर किट। मतलब इसमें खाली सिलेंडर आता है और ये पिस्टन अलग से आता है। ठीक है। और आपको इतना तो पता ही होगा कि इसकी हेड की जो सिलेंडर की जो पैकिंग होती है, वो भी हेड और सिलेंडर की दोनों की अलग अलग ही आती है। और टाइम चेन ये रही जो हम इसके अंदर डालने वाले हैं। ठीक है। 991 रुपये की, 921 रुपये की, सॉरी, 921 रुपये MRP है इस पे। और MRP पे मिलता है सारा सामान। और ये अपना रजिस्टर हो गया 209 रुपये का। 209 रुपये का रजिस्टर हो गया। ये तो हो गया बाकी सामान। जो हमारी शिमें लगनी है, तो शिमें हमें तो लगनी है, आपको दिखा देते हैं। वो भी शिमें हमने जो रखी है अलग से। ये रही इसकी शिमें, ये रही इसकी शिमें, ये रहा इसके सारा सामान जो अभी पैक करने जा रहे हैं हम इसको। ठीक है। पूरी कंप्लीट ही पैक करेंगे। आवाज़ जितनी थी सारी बंद करेंगे इसकी, बिल्कुल ही साइलेंट करेंगे आवाज़। ये सामान तो आप देख ही रहे कैसे कैसे हो रखा है। तो चलिए इसको कंप्लीट करने की तैयारी करते हैं। सामान यही सामान है जो डलना है इसके अंदर, सारा अलग अलग ही आता है। तो चलिएगा इसे कंप्लीट करते हैं। पहले सबसे पहले करेंगे इसका हेड, क्योंकि हेड में हमें बड़ा टाइम लगता है। तो पहले इसका हेड कंप्लीट करेंगे और आपको बताएंगे कितनी कितनी गेज होती है इसमें। साउंड लेस करने के लिए गेज कितनी रखेंगे हम, वो भी आपको बता देंगे। ठीक है, ओके। तो फाइनली गाइस गाड़ी हमारी पैक हो चुकी है, वो भी ड्यूक 250। तो जिसकी हमने हेड वगैरह लगा दिया। जो पुराना सामान भी दिखाते हैं क्या क्या है इसके अंदर। एडजस्टर वगैरह सब डाले, क्लच पेडे वगैरह सब डाली इसके अंदर। वॉल भी कटे हुए थे इसके। तो आपकी आवाज़ भी, हब सेंटर वगैरह भी डाले इसके अंदर। मतलब क्लच की असम्बली पूरी कंप्लीट ही डाली, कटोरे समेत। ये देखिए पूरी क्लच की असम्बली है ना, कटोरे समेत ही डाली, टाइमिंग चेन वगैरह सब डाला हमने। अभी ये क्लच चैम्बर साफ करेंगे इसका और इसको पैक करेंगे। और फाइनली हमने इसकी सिम वगैरह भी सेट करी। सिम कैसे सेट करी, उसमें थोड़ा टाइम लगता है, तो उसकी वीडियो हमने बनाई नहीं। हम फिलहाल इस पर रख के बनाते हैं। जैसे हमने इसको रेगमार है, ये रेगमार पे हमने बिछा लिया प्लेन सी जगह पे। तो उसके बाद हम सिम इसके अंदर डालते हैं अपनी। ठीक है, ये देखिए सिम इसके अंदर डालते हैं और ऐसे करके रगड़ना शुरू कर देते हैं इसको। ठीक है।
तो अब हम आपको गेज दिखाते हैं हमने कितनी कितनी गेज रखी है। जो आवाज़ बिल्कुल साइलेंट होती है ना इसकी, उसके लिए हम कितनी गेज रखते हैं इसके अंदर। तो आपको सिम का साइज चेक कराता हूँ कितनी कितनी रखी है। ओके, तो हम आपको सिम की गेज चेक कराते हैं कितनी कितनी रखी है हमने। तो इसलिए आवाज़ सेट होगी। पर आपको क्या देखना, सबसे पहले हम आपको बता दें, अगर आपने सिम सेट कर दी है, ठीक है, तो सबसे पहले ये रोकर है ना, इसके फिंगर कहते हैं इसको, ये बिल्कुल फ्री होना चाहिए। इसको चेक कर ले, ये देखिए जैसे ये फ्री घूम रहा है ना, कोई टाइट पैन नहीं है, सारे नट बोल्ट ये फर्स्ट क्लास टाइट है। इधर भी ये चेक कर सकते हैं आप, ये भी, ये देखिए ये भी बिल्कुल फ्री है ना, ये कोई टाइट पैन नहीं है इसके अंदर। और आपको चेक कराते हैं कि इसके अंदर कितनी रखी है हमने। ये 10 का है, इसे कहते हैं फिलर गेज। ये होगी 7 की, ठीक है, ये 7 की फिलर गेज है। तो 7 साइज रखा हमने थ्रोटल बॉडी की साइड, ये देखिए, और टाइट होनी चाहिए बिल्कुल, ठीक है। ये हो गई थ्रोटल बॉडी की साइड। इस साइड भी ऐसी रखी हुई हमने, दोनों केबल के साइड, ठीक है। ये देखिए 7 mm, ये देखिए थोड़ा हमारा सा ये जो वर्क फिलर के जरा मिट गया है ये। तो 7 mm रखनी है हमें, और इस साइड रखनी है हमें 9 mm। ये देखिए 9 mm है ना। और ऐसी टाइट होनी चाहिए। ये 9 mm रखी है दोनों की दोनों हमने, आगे वाली। पर हमारे रोकर जो है ना, इसके फिंगर वो फ्री रहने चाहिए बिल्कुल ही। ये देखिए, ओके। तो हमने एक जगह 9 रखी है, एक जगह 7 रखी है, और ये केम हमारी ऐसी फ्री होनी चाहिए, टाइट नहीं होनी चाहिए, वरना आपका ये जो सेल्फ है ना, वो लोड लेने लग जाएगा। बिल्कुल ऐसे फ्री रखने। तो हम इसकी टाइमिंग चेन लगाते हैं इसके अंदर। टाइमिंग चेन लगा के आपको टाइमिंग भी बताते हैं कैसी है। वैसे तो इक्वल है ड्यूक की टाइमिंग, सारी ड्यूकों की टाइमिंग जितनी भी है ना, सारी ड्यूक की टाइमिंग इक्वल है। ड्यूक 250, 125, 390 तक ओके है। टाइमिंग चेन लगा के इसकी टाइमिंग बताते हैं, और उसके बाद गाड़ी को चेक करते हैं, चढ़ाने लगते हैं गाड़ी के ऊपर, फिर उसका साउंड चेक कराएंगे कैसे। तब उससे पहले का साउंड तो आपने चेक कर ही लिया होगा। ओके, तो फाइनली इसकी टाइमिंग पैक कर दी हमने। ये देखिए इसकी ये रही टाइमिंग, सेम 390 वाली टाइमिंग है इसकी। ये देखिए ड्यूक 250 की भी सेम 390 की है। सिर्फ आपकी फिट करते हुए के में फ्री होनी चाहिए इसकी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। टाइमिंग भी हमारी एकदम ओके है, फर्स्ट क्लास। तो चलेगा, इसको पैक कर देते हैं पूरी, और अब चढ़ाने की तैयारी होती है। ओके, तो फाइनली ऑयल वगैरह आ चुका है इसके अंदर, जितने भी सुराग है ना, ये देखिए इसके अंदर भी आ गया, इसके अंदर भी आ गया। तो अब गाड़ी पूरी पैक करते हैं, टैपर्ड कवर लगाते हैं और पूरी पैकिंग करते हैं इसको। उसके बाद आवाज़ की साउंड चेक कराएंगे कैसा है इसका। तो फाइनली गाइस पैक हो चुकी है पूरी गाड़ी ड्यूक 250। तो कोई इंजन की आवाज़ चेक कराते हैं। तो पहले आपने आवाज़ चेक करी होगी कैसे थी इसकी, और आप चेक करिए एकदम साइलेंट हो गई है। अब कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल फाइन कंडीशन, एकदम कंप्लीट हो चुकी गाड़ी।